কেন্দ্রীয় বিদ্যালয় সংগঠনের প্রতিষ্ঠা দিবস উপলক্ষে পি কেন্দ্রীয় বিদ্যালয় মাসিমপুরে অনুষ্ঠিত বিভিন্ন কার্যক্রম উনিশশো সালের পনেরোই ডিসেম্বর আত্মপ্রকাশ করেছিল কেন্দ্রীয় বিদ্যালয় সংগঠন সময় সঙ্গে সঙ্গে আজ তা এক বিশাল শিক্ষাবৃক্ষে পরিণত হয়েছে প্রতিষ্ঠা দিবস উপলক্ষে সোমবার পিএমশ্রী কেন্দ্রীয় বিদ্যালয় মাসিমপুরে আয়োজিত হল এক বর্ণাঢ্য ও তাৎপর্যপূর্ণ অনুষ্ঠান বর্তমান সময়ে কেন্দ্রীয় বিদ্যালয় সংগঠনের অধীনে সারা দেশে পরিচালিত হচ্ছে বারোশো পঞ্চাশের বেশি বিদ্যালয় সেই ঐতিহ্যবাহী সংগঠনের প্রতিষ্ঠা দিবস উপলক্ষে पीएमसी केंद्रीय विद्यालय माशिमपुर है वो विशेष तौर दिन और आज ये एक भरा पूरा पेड़ बन चुका है यहाँ पे लगभग साढ़े बारह सौ से अधिक विद्यालय पूरे भारत में स्थापित हो चुके हैं तो उसके स्थापना दिवस के रूप में 15 दिसंबर का दिन मनाया जाता है और इस दिन एक विद्यालय के अंदर हर प्रकार की जो गतिविधि वो आयोजित कर सकते हैं चाहे वो सांस्कृतिक गतिविधियां हैं चाहे खेल कूद है इसके साथ जोड़कर वो की जाती हैं। लेकिन केंद्रीय विद्यालय मासिमपुर एक विशेष तौर पे आज इस दिन पर पीएम श्री जो गतिविधि हुई है जो स्कीम सरकार के द्वारा लॉन्च की गई है उस स्कीम के अंतर्गत कौन कौन सी चीजें हमारे विद्यालय को प्राप्त हुई है उसकी हमने एक प्रदर्शनी यहाँ पे लगाई है ताकि पूरे जो अभिभावक हैं उनको पता चल सके कि उनके बच्चों का जो भविष्य है वो बड़े ही सुरक्षित हाथों में है और इसके साथ साथ हमने एक नया कंसेप्ट यहां पे शुरू किया वोकल फॉर लोकल जो कि आत्मनिर्भर भारत की कड़ी से जुड़ा हुआ है जिसमें विद्यार्थियों ने जो विभिन्न प्रकार की सामग्री चाहे वो सौंदर्य से जुड़ी हुई है जैसे कि कुछ सोप्स उन्होंने साबुन ऐसी प्रकार की प्राकृतिक जो साबुन तैयार की है मटेरियल के साथ की रिंग्स तैयार की हैं पेंटिंग्स तैयार की हैं और ऐसी बहुत सारी चीजें उन्होंने तैयार की हैं जो एक आकर्षण का केंद्र बनी हुई हैं वो उनको कुछ अभिभावकों ने खरीदा भी है और कुछ अभिभावकों ने उनका ऑर्डर भी उनको दिया है तो शिक्षा को किस प्रकार हम रोजगारोन्मुखी बनाने का प्रयास कर सकते हैं उस दिशा में हमने पहल करने की कोशिश की लगभग छब्बीस स्टॉल हमने यहाँ पे लगाए हैं অনুষ্ঠানে ছিল চিত্র প্রদর্শনী পুরস্কার বিতরণী এবং পিএমসি পরিকল্পনার বিশেষ ডিসপ্লে ছাত্রছাত্রীদের সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান ও খেলাধুলার পাশাপাশি স্থানীয় ও ঐতিহ্য তুলে ধরে নজির সৃষ্টি করে বিদ্যালয়ের পড়ুয়ারা এদিন ভারত সরকারের বিভিন্ন শিক্ষামূলক পরিকল্পনা ছাত্রছাত্রী ও অভিভাবকদের সামনে তুলে ধরেন বিদ্যালয়ের শিক্ষক শিক্ষিকারা পাশাপাশি আত্মনির্ভরশীল ভারতের ভাবনার সঙ্গে যুক্ত ভোকাল ফর লোকাল নামের এক নতুন কনসেপ্টেরও উদ্বোধন করা হয় শিক্ষাকে কিভাবে উপার্জনের সঙ্গে যুক্ত করা যায় সেই বিষয় টি তুলে ধরাই ছিল এদিনের অনুষ্ঠানের মূল লক্ষ্য অনুষ্ঠানে মোট ছাব্বিশটি স্টল বসানো হয় যা সকলের কাছে বিশেষ আকর্ষণের কেন্দ্রবিন্দুতে পরিণত হয় বলে জানান বিদ্যালয়ের প্রধান অধ্যক্ষ ড হারপাল গ্রোভার অনুষ্ঠানে মুখ্য অতিথি হিসেবে উপস্থিত ছিলেন প্রকাশ সাহু সব মিলিয়ে শিক্ষার সঙ্গে সংস্কৃতি ও আত্মনির্ভরতার মেলবন্ধনে এক স্মরণীয় দিনের সাক্ষী থাকল পিএম শ্রী কেন্দ্রীয় বিদ্যালয় মাসিমপুর जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे स्टॉल्स हैं जैसे साइंस मैथ एआई और आर्ट और हमें ये देख के बहुत अच्छा लग रहा है और हम लोग पूरे केवी स्टाफ और पूरे पूरे स्कूल को थैंक्स करते हैं कि उन्होंने हमें ये अपॉर्चुनिटी दी बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिला है जैसे जैसे साइंस साइंस के के लिए की बहुत सारी से, जैसे के बारे में या मैथ्स में बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को मिली है एग्जीबिशन से बहुत अच्छा लग रहा है एंड इससे हमें बहुत कुछ सीखने को मिला है जैसे कि अगर मैं डॉक्टर बनना चाहता है तो उधर बायोलॉजिकल इधर बहुत सारे स्टेचू रखे है तो उससे हमें आगे जाकर बहुत फायदा होगा